हे गाइस, मेरे यहाँ पे नवीन आप देख रहे हैं नवीन टेक्निकल जॉन। तो गाइस आज हम बात करेंगे ओप्पो रेनो 12 प्रो 5G के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है साउंड प्रॉब्लम सॉल्यूशंस के बारे में। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में आपको साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम्स है, जैसे गाइस आपको किसी भी चीज़ का साउंड सुनाई नहीं दे रहा है, तो आप कैसे यह प्रॉब्लम्स को ठीक करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप सेटिंग्स ओपन कर दीजिएगा एंड साउंड एंड वाइब्रेशन पे जाइएगा। तो गाइस यहाँ पे आपको साउंड एंड वाइब्रेशन में साउंड मोड के ऑप्शन पे जाना है। एंड गाइस यहाँ पे आप देखेंगे रिंगिंग वाला ऑप्शन को सिलेक्ट कर दीजिएगा। तो इससे होगा क्या कि आपको जब भी कोई भी नोटिफिकेशन वगैरह शो करेगा तो आपको साउंड भी शो करेगा। तो आप यहाँ से आप रिंगिंग वाला ऑप्शन को ध्यान से सिलेक्ट कर दीजिएगा। एंड उसके बाद यहाँ से आप मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन्स वॉल्यूम, नोटिफिकेशंस वॉल्यूम एंड अलार्म वॉल्यूम को यहाँ से आप बढ़ा दीजिएगा, गाइस इंक्रीज कर दीजिएगा। एंड यहाँ से आप चेक कर लीजिएगा कि गाइस आपके फ़ोन में रिंगटोन्स एंड नोटिफिकेशन टोन सेट है या नहीं। तो गाइस इस टाइप से आप सेटिंग्स कर दीजिएगा तो आपके फ़ोन में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।